ये है कोल माइंस। यहाँ पे कोयला लोड कर रहे हैं। देखिए एक्सकवेटर से डंपर 100 टन डंपर में कोयला लोड हो रहा है। ये बीसीसीएल का कोल माइंस है। ये है कोल माइंस। यहाँ पे कोयला लोड कर रहे हैं। देखिए एक्सकवेटर से डंपर 100 टन डंपर में कोयला लोड हो रहा है। ये बीसीसीएल का कोल माइंस है।